ख़ास बुखार है और आपको अपॉइंटमेंट बुक करना है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जाना है वेबसाइट पे, फिर आपको लॉगिन करना है। आपके पास लॉगिन नहीं है, तो फिर आप साइन अप कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है? ऑलरेडी अकाउंट है तो सिर्फ लॉगिन कर लो और फिर यहाँ पे आने के बाद आप बहुत सारी कुछ यहाँ पे टैब्स है, आप बहुत सारे अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए यहाँ पे है ये बुक अपॉइंटमेंट। यहाँ पे जाके उसके पहले आप अपना बेसिक इन्फॉर्मेशन वगैरह वो सब आप अपडेट कर सकते हैं, ठीक है? अब सबसे पहले आपको खाँसी बुखार है, ठीक है? फिर आपको यहाँ पे आना है, बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक करना है, आपको सिम्पटम्स यहाँ पे लिखना है। अ,